हेलो गाइड्स, व्हाट्स गोइंग ऑन। वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो आज हम खेलने जा रहे हैं एक्सट्रीम कार ड्राइविंग। तो बेसिकली ये कार्स के ऊपर ड्राइविंग है। तो आगे चल के देखिए ये कैसा गेम है। तो चलिए शुरू करते हैं। भाई आप इसका सॉन्ग तो सुनो। गाइस इसमें बहुत सारी कार है। आप सोच रहे होंगे कि मेरे पास ये वाली कार कहाँ से आ गई है, फरारी वगैरह। तो गाइस मैंने इसे पहले भी खेला है, तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बनाते हैं आपके लिए। तो गाइस इसके लिए इसमें आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। वाइट कलर में चलता क्या? ये देखो मेरे पास है एक ये वाली सुपर कार। ये है सुपर कार ऑफ रोडर। ये है मस्टैंग हैमर कार। तो गाइस ये वाली अभी मेरे को अनलॉक करनी है। तो इसके लिए ये देखिए आपको ये दिख रहा है, तो इससे फ्री में गाइस मेरे को ये वाली कार चाहिए। देखिए इसका लुक देखिए, ये टेस्ला क्लाइंबर ट्रक है। देखे ना आप कितना मस्त लुक है इसका। ये देखिए इसको मैंने कर लिया, तो मैं इसको अनलॉक कर सकता हूँ। आप गाइस इसका लुक देखिए, बस लुक देखिए आप, बस देखिए जरा। नंबर प्लेट, बैक लाइट, टैबलेट, क्या क्या है इसके अंदर। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। ड्राइव इट। तो गाइस मैं जा रहा हूँ अभी एयरपोर्ट में। गैस सुपर कार की यही प्रॉब्लम रहती है कि वो एकदम जमीन से चिपक के चलती, इसलिए वो नीचे से छूट जाती है। गैस देखिए मेरी ड्राइविंग देखिए। मैं यूट्यूब बना रहा हूँ इसलिए। देखिए गाइस क्या है, तो ट्रिप मारता हूँ। गाइस डैमेज हुआ, डैमेज हुआ तो कोई बात नहीं। इस बटन से हम ये जो आपको ब्रेंच पे दिख रहा है ना, उस दबाने से कार ठीक हो जाती है, पैसे भी नहीं जाते हैं आपके। तो गाइस इसको आप जरूर डाउनलोड कीजिएगा, बहुत अच्छी गेम है ये। तो ये आ गए एयरपोर्ट। बस और उस बटन से कूद जाती है सीधा। गाइस लगता है अभी एरोप्लेन आने वाला है। तो देखिए आप बस ये कितनी गंदी ठोकर मारता है, इसके लिए आपको बस थोड़ा वेट करना पड़ता है। तो देखो आ रहा है गाइस। हम आपको पता ही होगा, जैसे कि उज्जवल भाई हो गया, टेक्नो गेमर्स, चपाटी हिंदुस्तानी गेमर, और कौन सा होता है, हाँ ये बिक्सू हो गया, और कौन, और भी कितने हैं, और कौन है, और हो गया, और होता है
चपाती हिंदुस्तानी गेमर। वहाँ से और बंदे ऊपर में गाइस अपना कमर्शियल ब्रेक आने वाला गाइस आप इसको इग्नोर मार दीजिएगा प्लीज। गाइस प्लीज लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब और शेयर। गाइस आज के लिए बस इतना ही।